बटुक भैरव की आप सभी का स्वागत है हमारे आस्था में विश्वास यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपको बाबा बटुक भैरव के जन्म की कथा सुनाएंगे और इसकी विधि एवं सामग्री बताएंगे। बाबा बटुक भैरव की पूजा करने से बच्चों को सुरक्षा मिलती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है। इस व्रत की पूजा सामग्री में नारियल, फूल, विशेष करके सफेद फूल, मिठाई जैसे कि लड्डू, दूध और शहद, सरसों का तेल जिससे दीपक जलाएं, सिंदूर, फूल माला, अगरबत्ती, धूप, चांदी वर्क, बाबा बटुक भैरव की चित्र या प्रतिमा, तस्वीर, भैरव मंत्र, भोग सामग्री जैसे चावल, दाल, रोटी, सब्जी और पान। इस व्रत की पूजा विधि के अनुसार सुबह जल्दी उठकर स्नान करें, लाल या काले रंग के वस्त्र पहने, दीपक जलाएं और बाबा बटुक भैरव का ध्यान करें। भैरव चालीसा या मंत्रों का जाप करें। बच्चों की रक्षा के लिए बाबा बटुक भैरव को नारियल अर्पित करें। भगवान बटुक भैरव को लड्डुओं का भोग लगाएं। भगवान की पूजा श्रद्धा और भक्ति से करें। बाबा बटुक भैरव भगवान शिव के रौद्र रूप है और बच्चों के रक्षक माने जाते हैं। उनकी पूजा से बच्चों को सुरक्षा मिलती है और परिवार में सुख समृद्धि आती है। बटुक भैरव को प्रसन्न करने के लिए उन्हें मीठे पुए और लड्डुओं का भोग लगाएं और उन्हें सफेद फूल अर्पित करें। बटुक भैरव की साधना मंगलवार या मंगल विशेष अष्टमी के दिन शाम 7 बजे से 10 बजे के बीच की जाती है। साधना के दौरान खान पान शुद्ध रखना चाहिए, वाणी की शुद्धता रखनी चाहिए और क्रोध नहीं करना चाहिए। बटुक भैरव यंत्र को पूर्व या उत्तर पूर्व दिशा में रखना चाहिए। भैरव साधना में दक्षिण दिशा में मुख करके साधना करना शुभ माना जाता है। तो चलिए अब शुरू करते हैं बाबा बटुक भैरव के जन्म की कथा अर्थात बाबा बटुक भैरव की व्रत कथा। आप सभी को उस कथा का ज्ञान होगा जब परमेश्वरी महाकाली को शांत करने के लिए परमेश्वर भगवान शिव माता के चरणों के नीचे लेट गए थे। तब माता काली को जिस पश्चाताप ने घेरा था उसके कारण माता ने भगवान शिव से ये वचन लिया था कि आज के उपरांत वो कभी उनके सामने भूमिशायी नहीं होंगे। तब भगवान ने उन्हें वचन दे दिया, परंतु कालांतर में जब माता ने दारुक नामक असुर का संहार करने के लिए पुनः काली स्वरूप धारण किया और वो नियंत्रण से बाहर हो गई, तो भगवान ने वचन बंधित होने के कारण एक नन्हे से बालक का रूप धारण किया और माँ महाकाली को पुकारना आरंभ किया। अर्थात माँ माँ कहकर काली माँ को पुकारना आरंभ किया। बालक की करुण पुकार को सुनकर माता काली का हृदय द्रवित हो गया और वो अपना आक्रोश भूलकर उसे गोद में लेकर लाड प्यार करने लगी और उनका क्रोध शांत होकर उनका उग्र रूप शांत हो गया। तब उस बालक से माता काली
पूछा कि तुम कौन हो? तो उस बालक ने उत्तर दिया कि मैं शिव हूँ। तुम्हें शांत करने के लिए मैंने ये बटुक रूप धारण किया है। और बटुक का अर्थ होता है बाल रूप। तब माता ने कहा कि आप अपने पूर्व रूप को धारण करिए, अर्थात आप अपने शिव रूप में आइए। तब भगवान शिव अपने शिव रूप में आ गए। तब माता ने उनसे पुनः आग्रह किया कि आप अपने भीतर से उस बटुक रूप को बाहर निकालिए। तो भगवान शिव ने उनसे इसका कारण पूछा। इस पर उन्होंने कहा कि उस स्वरूप में आपने मुझे माँ कहा है। आप तो मेरे स्वामी हैं, पुत्र नहीं हो सकते। तब परमेश्वर ने पुनः बटुक रूप को प्रकट किया। तब माता ने उनसे कहा कि आपने इस बटुक रूप में संसार की रक्षा की है मेरे क्रोध से, इसीलिए आज से आपको भैरव की उपाधि दी जाती है। आज से आप बटुक भैरव के रूप में पूजे जाएंगे और मेरे पुत्र के रूप में जाने जाएंगे। बाबा बटुक भैरव पापियों के काल है। उनकी उपस्थिति जहाँ साधकों को सुख का आभास करवाती है, वही वो बालक 5 वर्ष की आयु में भी पापियों का काल है। तो सोचिए कि जिस बालक ने माँ काली के क्रोध को शांत कर दिया, उसके सामने कौन ऐसा है जो अपनी शक्ति दिखाएगा। तो ये थी बाबा बटुक भैरव की उत्पत्ति की कथा, अर्थात बाबा बटुक भैरव की जन्म की कथा, अर्थात व्रत कथा। तो बोलिए जय बाबा बटुक भैरव की। आशा है आप सभी को बाबा बटुक भैरव की कथा सुनकर अच्छा लगा होगा। तो कमेंट में जय बाबा बटुक भैरव की जरूर लिखना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑल पे क्लिक करके वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना।